जय हिंद दोस्तों, ये एक एम्पलीफायर बोर्ड है जो कि 2.1 एम्पलीफायर स्पीकर से निकाला गया है। इसी तरीके से सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और लाइक करें। ये जो है इस एक एम्पलीफायर बोर्ड है 2.1 में जो लगाया जाता है। ये मैंने इसके अंदर से निकाला है और इसको ट्राई कर रहा हूँ कि इसको जो है मॉडिफाई कर रहा हूँ। इसको ये ऑक्स से चलता है, लेकिन मैंने इसमें एक ब्लूटूथ मॉड्यूल लगाया है। इसको मैं ब्लूटूथ वाला बनाने जा रहा हूँ। काफ़ी पुराना है, मेरे एक दोस्त का है। तो अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए मुझे जो है कमेंट करें, मैं इसके इसी तरीके से आपके लिए एक डिटेल वीडियो लेके आ जाऊंगा कि कैसे मैंने इसको जो है मॉडिफाई किया है, एक ऑक्स से इसको ब्लूटूथ मॉड्यूल में बनाया। थैंक यू।